हेलो गाइस, मैं आपको बताता हूँ आज अपने ये मॉडल है Vivo Y55। इसमें प्रॉब्लम आ रही है जैक की। तो जैक आज हमें कैसे लगाना है इसके बारे में आपको बताता हूँ। इसमें जो जैक चेंज होगा, इस टाइप का जैक हमें इसमें लगाना है। ये प्रॉपर तरीके से इसमें काम करता है। इसको हमें सही तरीके से पेस्ट लगा कर सोल्ड कर लेना है। सोल्ड करने के बाद इसका प्लस वाला जो पॉइंट है इस पे हमें और माइनस वाले पे हमें 2 जंपर वायर लगा देने हैं। उसके बाद हमें इसके पत्ते में सेट कर देना। देखो मैंने पहले ही सेट किया हुआ, आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जो वायर है ये इसका पॉजिटिव वायर है, ये नेगेटिव वायर है। नेगेटिव वायर कहीं भी ग्राउंड दे देंगे, नेगेटिव को यहाँ ग्राउंड दे देंगे। और पॉजिटिव वायर हमें कहाँ लगाना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे एक पॉइंट दिख रहा होगा बिल्कुल कनेक्टर के पास ही, प्लस वाला पॉइंट हमें यहाँ लगा देना है। और इसके बाद आपका जो जैक है वर्क करने लग जाएगा। देखो मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। ये वाला जैक हमें इसलिए यूज़ करना था कि हमें नया पत्ता लगाने की जरूरत ना पड़े। और साथ ही ये इसके जो पॉइंट है ये इसमें डलने के बाद इसमें जैसे स्क्रू टाइट करेंगे तो ये कहीं भी नहीं जाएंगे, सही फिक्स हो जाएगा। चलो हम इसको जंपर कर लेते हैं यहाँ। हमने यहाँ सोल्ड कर दिया है। लगा के देखते हैं कि ये चलता है कि नहीं। और भाई तेरा भाई लंबा निकल गया। फोन कर रहा था मैं, शायद दुकान में है कि नहीं। का हुआ, सॉकेट चलेगी का? देखिए